अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जनाब आज जो है मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ टी की रेसिपी। तो इसके बनाने के लिए क्या क्या चाहिए मैं सारी चीज़ें आपसे शेयर करती हूँ, तो मेरे साथ रहिएगा। चलिए बनाते हैं। तो आज जो है मैं वेट लूज जो है वो ग्रीन टी बना रही हूँ, जिसमें ये आपके जो है इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करता है। मैंने इसमें डाला है तेज़पत्ता और मैंने इसमें डाली है ये अजवाइन डाली है, सौंफ लिए हैं, थोड़ा सा ज़ीरा लिया है, थोड़ी सी जो है वो ग्रीन पत्ती ली है, ये देखिए सिनेमन स्टिक लिए है, फूल पत्ता लिया है, ये इलायची है और ये जो है लौंग, और ये मैंने ली है अदरक, और ये मैंने ली है कच्ची हल्दी जो ऑर्गेनिक होती है, ठीक है ना। तो ये मैंने चीज़ें इसमें डाल दी हैं। ग्रीन टी भी डाल देती हूँ और मैं इसको तकरीबन आधा घंटा जो है वो बॉईल करूँगी, ठीक है। ये मैं इसको क्रश करती हूँ पहले, ठीक है। ये हम कर लेते हैं क्रश। ये आपके जॉइंट्स के लिए भी बहुत अच्छा है। इसको फुल कर देते हैं। तो देखिए ये कहवा बन चुका है। तो अब हम जो है ना इसको सर्व करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो देखिए ये कहवा हमारा बनके रेडी हो चुका है। अब हम इसको ड्रिंक करते हैं। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है, इसके बहुत बेनिफिट्स हैं। ये जॉइंट्स के लिए बहुत अच्छा है। बच्चों को सर्दी लग जाए, ठंड हो जाए, नज़ला ज़ुकाम, तो बहुत सी चीज़ों के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना और कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। तो इसी के साथ जो मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।